कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे। सो टुडे आई विल स्टार्ट अ न्यू लेसन इन फिजिक्स विच इज़ लाइट। ओके, सो वी विल स्टडी अबाउट लाइट एंड इन दिस चैप्टर वी विल सी दैट फिनोमिना रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन। ओके, वी विल सी दीज टू फिनोमिना अकरिंग इन द नेचर, या आपके डेली लाइफ में भी ये होता है। सो वॉट इज लाइट? फर्स्ट ऑफ ऑल देखेंगे लाइट क्या है। इट इज़ अ फॉर्म ऑफ एनर्जी, फॉर्म ऑफ एनर्जी, ठीक। हम लोग जानते हैं लाइट इज वॉट, इट इज़ अ फॉर्म ऑफ एनर्जी। इट मेक्स द थिंग्स विजिबल, ओके, इट मेक्स द थिंग्स विजिबल, करेक्ट। ओके, हाउ? देखो, व्हेन लाइट रिफ्लेक्टेड फ्रॉम एनी ऑब्जेक्ट इट एंटर्स इन योर आइज, देन ओनली यू आर एबल टू सी दैट ऑब्जेक्ट। आर यू गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग? व्हेन लाइट रिफ्लेक्टेड फ्रॉम एनी ऑब्जेक्ट इट एंटर्स इन योर आइज, देन ओनली यू आर एबल टू सी एनी ऑब्जेक्ट। आई एम राइटिंग हियर, व्हेन लाइट रिफ्लेक्टेड फ्रॉम एनी ऑब्जेक्ट enters in our eyes, then only we can see the object. ठीक, now see, suppose one example I'm giving you, suppose you are standing in a light, okay, everywhere light is there, and an object it is kept in a dark, okay. Object it is kept in a dark. When it is kept in a dark, it means what? There is no light. Okay, so no light will be reflected from that object, so you are not able to see that object because you are not getting any light which is reflected from that object. Okay, are you getting? And suppose you are standing in a dark, you are standing in a dark and the object is kept in a light. When the object is kept in a light, it means light must be falling on the object. And from the dark side, you are able to see that light. Means from that dark side, you are able to see that object because light is falling on that object. Okay, light is falling on the object and it will perceived or received by your eyes. So and then it makes you to see that object. Okay, samjha aapko? So we will see the definition of reflection of light. Now we will see the definition of reflection of light. Theek hai. So reflection means what? You can also say that bouncing back of light from any surface. Bouncing back of light from an object is called reflection of light. ठीक, ठीक है. So bouncing back of light from an object is called reflection of light. Okay, but one most important thing is there कि that object should be good reflector or reflector, you can say that object should be reflector. When it will absorb that light, then it will not bounce back. Okay, it will not return back in the medium. So bouncing back of light from an object is called reflection of light. ठीक है. Now we have a law of refraction. Law of reflection. This is very important law. Law of reflection, with this is very important law. First of all, we will see one thing. We'll see a diagram. Okay, you see the diagram. Okay, suppose this is the reflector. Okay, reflector or mirror is a reflector, you know that. This is the reflector. Okay, this is the boundary surface. Okay, now when any ray of light incidenting on this reflector or on the mirror
So this ray of light which is incidenting is known as incident ray of light, incident ray. ठीक है, दिस इज कॉल्ड इंसिडेंट रे विच इज इंसिडेंटिंग, जो आके यहाँ पे स्ट्राइक कर रहा है एट दिस पॉइंट. तो जहां पे वो स्ट्राइक कर रहा है दैट इज कॉल्ड पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, करेक्ट. सो द पॉइंट वेयर दिस इंसिडेंट रे इज इंसिडेंटिंग और स्ट्राइकिंग इज नोन एज अ पॉइंट ऑफ इंसिडेंस. ओके, एंड एट दैट पॉइंट वी विल ड्रॉ अ नॉर्मल और परपेंडिकुलर. ओके, वी आर ड्रॉइंग अ परपेंडिकुलर ऑन दिस रिफ्लेक्टर, ऑन दिस मिरर विच इज पासिंग थ्रू दैट पॉइंट ऑफ इंसिडेंस. ओके, सो दिस इज कॉल्ड नॉर्मल, दिस इज कॉल्ड नॉर्मल. Okay, now since this is a reflector, so it will reflect back the light in the same medium. So light aapka same medium mein chale ja raha hai, theek hai. So this is called reflected ray. This is called reflected ray. Kyunki reflect hoke wapas same medium mein aa chuka hai. Now, theek hai, itna part aapko samjha. So now we have seen incident ray, point of incidence, normal एंड रिफ्लेक्टेड रे. ये चार चीज़ें आपको, ये चार वर्ड्स आपको, चार टर्म्स आपको समझ में आए. यू गॉट इंसिडेंट रे, द वेयर द पॉइंट वेयर दिस इंसिडेंट रे इज इंसिडेंटिंग इज कॉल्ड पॉइंट ऑफ इंसिडेंस. व्हेन यू हैव ड्रॉन अ परपेंडिकुलर एट दैट पॉइंट दैट इज यू आर गेटिंग नॉर्मल, एंड यू आर गेटिंग अ रिफ्लेक्टेड रे विच इज बाउंसिंग बैक और रिटर्निंग बैक इन द मीडिया. ठीक है, सो नाउ वी विल सी एंगल. ओके, angle formed. Okay, so angle between incident ray and normal is called angle of incidence, angle of incidence, and angle formed between reflected ray and normal is called angle of reflection. Angle of, we'll see the definition. Angle of incidence. ठीक, so आपने देखा था, it angle between इंसिडेंट रे एंड नॉर्मल. ठीक, सिमिलरली एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन. ठीक, सो दैट इज एंगल बिटवीन रिफ्लेक्टेड रे एंड नॉर्मल. ठीक, ये आपको बताना जरूरी था. ओके, सो नाउ विल स्टार्ट विद द लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन. ठीक है, व्हाट इज लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन दैट वी विल सी. सो सबसे पहले चीज देखना है आपको कि आई एम ड्रॉइंग दिस, दिस इज रिफ्लेक्टर. दिस रे ऑफ लाइट इट इज इंसिडेंटिंग ना एट द सर्फेस और एट द रिफ्लेक्टर और एट द मिरर. ओके, सो एट दिस पॉइंट इट इज रिफ्लेक्टिंग बैक इन द सेम मीडियम. यहाँ पे हम लोग एक इमेजिनरी लाइन परपेंडिकुलर ड्रॉ करते, दैट इज कॉल्ड नॉर्मल. सो वी विल सी दैट एंगल आई एंड एंगल आर, है ना, वी ऑब्टेंड टू एंगल्स आई एंड आर, स्मॉल आर. ओके, सो आई इज द एंगल ऑफ इंसिडेंस, आर इज द एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन. वेन एवर यू विल सी दैट, वेन एवर whatever will be the value of I, suppose I ka value is 45 degree, you will be getting R ka value 45 degree always. Whenever you are getting I ka value 30 degree, R ka value will be 30 degree. Whenever you are getting I ka value 60 degree, R ka value will be 60 degree. So what have you observed, ki whenever I ka value is 45, R ka value 45, I ka 30, R ka 30, I ka value 60 degree, R ka value 60 degree. Okay, so the angle at which the ray is incidenting, the angle at, or you can say that the incident ray making an angle with the normal, whatever angle incident ray is making with the normal, the same angle will be formed by the reflected ray with saying, the key. Whatever angle is formed between incident ray and normal, it will be the same as the angle between reflected ray and the normal. It means you can say that angle of incidence is always equal to angle of reflection. Okay, so I'm rubbing this. So I'm writing here first law.
angle of incidence is equal to angle of reflection. Okay, but one condition should be there, ki surface should be smooth. Okay, if the surface is rough and this is ray of light incidenting on the surface, so after reflection it will go anywhere na, so it will not form the exact the same angle which is I. Okay, so R will be different than the I. If 30 hoga to it will be 40, 50, anything it can be because of the rough surface. So ye bhi yaad rakhna hai ki surface should be smooth, aapka surface smooth hona chahiye, tabhi jo in angle of incidence होगा that will be equal to angle of reflection. But यहाँ पे हम लोग ideal condition समझ के बता रहे हैं कि law of reflection जब आपको बताया जाता है तो that is for the smooth surface. So angle of incidence is equal to angle of reflection. ये first हो गया. And second, आपने notice किया था, क्या notice किया था? Incident ray, reflected ray, sorry, ठीक है. Now see the terms: incident ray, reflected ray, normal and point of incidence. चार चीज़ें याद है, चार keywords, चार terms आपको मैंने बताया, four terms are incident ray, reflected ray, normal and point of incidence. They all lie in the same plane. ठीक है, मैंने board पे draw कर लिया, एक plane है board, this is a single plane. Okay, so they are lying in a same plane, एक ही plane में सब आ गए. ठीक, so I will write ray of incidence या incident ray. Incident ray ये point number one है, this is point number two. Incident ray, reflected ray, normal and point of incidence lie in the same plane. Please, this is very important. Okay. Study about the spherical mirrors, not mirrors, spherical mirrors. Okay, spherical mirrors. Okay, so now we will take a sphere. मैंने एक sphere ले लिया. ठीक, I have cut two pieces. एक part ये cut करके मैंने निकाल लिया. This part from this side, this part. Now we have two curved surfaces. This is one curved surface, this is another curved surfaces. But we have to always remember that these two curved surfaces are the part of this sphere. These two are the part of this sphere. Okay, ek cheez dekho yahan se, when we will draw any ray, any line segment from the center to any point on the circumference, center से circumference पे कोई भी line join करते हो तो that is the radius, that is the radius. इसका मतलब है ये जो curve part आपने निकाला है उसका जो radius है, ठीक है, और पूरे sphere का जो radius है वो थर से, पहली चीज. second thing, ये जो center है, this is the center of sphere, that is again center of this curve surface, क्योंकि उतना ही radius लेके आप क्या कर रहे हो, पूरा curve को join करोगे. ठीक है, you know that the sphere, it is consist of many many small fragments, many many small curved parts, curved surfaces. Okay, are you getting what I'm saying? Sorry. So here we have two surfaces, so I made this, maine yahan pe kya kiya, black end kar diya surface pe, poly, theek hai, aur yahan ke surface ko maine polish kiya outside this, and I made this curved outward surface. This is curved outward surface. ठीक है, as a reflected surface. ठीक है, so this is curved outward surface, and I made this curved outward surface as a reflected surface, whereas I made this curved inward surface. This is called curved inward. अंदर की तरफ है, yes? Curved inward surface. ठीक है, I made this surface as a reflected surface. I made this surface as a reflected surface. And I have
ब्लैक एंड दी सरफेस। ठीक, मैंने यहाँ पे क्या किया, कर्व आउट वाले आउटवर्ड सरफेस को पॉलिश किया, पॉलिश करके उसको क्या बना दिया, रिफ्लेक्टेड सरफेस। और यहाँ पे मैंने कर्व्ड इनवर्ड इनवर्ड वाले सरफेस को क्या किया, पॉलिश करके उसको क्या बना दिया, रिफ्लेक्टेड सरफेस बना दिया। ठीक है, सो इतना समझ में आया आपको। सो नाउ नाउ दिस दिस इज नोन एज अ कॉन्वेक्स मिरर, कॉन्वेक्स मिरर। ठीक है, सो इन कॉन्वेक्स मिरर द रिफ्लेक्टिंग सरफेस इज कर्व्ड आउटवर्ड, कोई भी रे ऑफ लाइट यहाँ पे इंसिडेंट होगा तो यहाँ पे स्ट्राइक करके रिफ्लेक्ट हो जाएगा। सो दिस इज दिस कर्व्ड आउटवर्ड सरफेस इज द रिफ्लेक्टिंग सरफेस, वेयर एज इन केस ऑफ कॉनकेव मिरर, दिस इज कॉनकेव मिरर, दिस इज कॉनकेव मिरर, दिस इज कॉल्ड कॉनकेव मिरर। इन केस ऑफ कॉनकेव मिरर वी हैव अ रिफ्लेक्टिंग सरफेस कर्व्ड इनवर्ड, कर्व इनवर्ड, इट मीन्स एनी रे ऑफ लाइट इंसिडेंटिंग ऑन दिस सरफेस विल बी रिफ्लेक्टेड फ्रॉम इनवर्ड सरफेस। ठीक है, बिकॉज दैट इज रिफ्लेक्टिंग सरफेस हियर। ओके, सो दिस इज कॉन्वेक्स मिरर, दिस इज कॉनकेव मिरर, एंड दे बोथ आर द पार्ट ऑफ दिस स्फीयर। हमेशा याद रखना है, इसका मतलब है जो इसका सेंटर होगा इन दोनों का सेंटर होगा, जो इसका रेडियस होगा इन दोनों का रेडियस होगा। आर यू गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग? वी विल सी सम इंपॉर्टेंट टर्म्स, ठीक है, रिलेटेड टू दिस मिरर्स। सो फर्स्ट वी विल सी सेंटर ऑफ कर्वेचर। ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर को वी रिप्रेजेंटेड बाय कैपिटल सी, कैपिटल सी, ठीक है, रिप्रेजेंटेड बाय सी। सो व्हाट इज द डेफिनेशन? सो वी नो दैट इट इज द सेंटर ऑफ स्फीयर। ठीक है, देखा जाए तो मैंने अभी आपको दिखाया डायग्राम में, वी आर हैविंग अ स्फीयर, ठीक है, इसका जो सेंटर है मैंने इसका एक पार्ट कट करके निकाल लिया यहाँ पे। ठीक, व्हाट इज लेफ्ट, दिस कर्व्ड सरफेस इज लेफ्ट, सो ये जो सेंटर है, बिकॉज व्हेन आई विल टेक जॉइन सेंटर एंड एनी पॉइंट ऑन दिस सर्कमफेरेंस दिस विल बिकम रेडियस, सो दिस इज कॉल्ड रेडियस ऑफ कर्वेचर एज वेल एज रेडियस ऑफ द स्फीयर, बोथ आर सेम सेंटर। ये जो सेंटर है वो स्फीयर का भी सेंटर है और इस कर्व के लिए भी वो सेंटर है, बिकॉज यहाँ सेंटर लेके आप जो भी रेडियस लोगे उससे आपने एक कर्व ड्रॉ किया है। आर यू गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग? सो हम क्या लिखेंगे, इट इज द सेंटर ऑफ स्फीयर हुज पार्ट स्फेरिकल मिरर इज, सिमिलरली वी रेडियस ऑफ कर्वेचर, इसको हम लोग कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, सो जो स्फीयर का रेडियस होगा द सेम विल बी द रेडियस ऑफ स्फेरिकल मिरर। ओके, सो इट इज द रेडियस ऑफ स्फीयर, ठीक है, इट इज द रेडियस ऑफ स्फीयर हुज पार्ट द स्फेरिकल मिरर इज, ठीक, ये भी हो गया रेडियस ऑफ कर्वेचर। ठीक है, अच्छा अब वन मोर थिंग देखो, एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि सपोज वी हैव अ ओके, सो दिस इज कॉनकेव मिरर, दिस इज कॉन्वेक्स मिरर, बिकॉज यहाँ पे रिफ्लेक्टिंग सर्फेस इज कर्व्ड इनवर्ड, यहाँ पे रिफ्लेक्टिंग सर्फेस इज कर्व्ड आउटवर्ड, ये हो गया रिफ्लेक्टिंग सर्फेस। ठीक है, और इसका रिफ्लेक्टिंग सर्फेस इज इनवर्ड। ठीक, नाउ अभी सबसे इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे होता है पोल, ठीक, वन टर्म विल कम दैट इज कॉल्ड पोल, ठीक, देन अनदर टर्म विल कम फोकस, फोकस दैट इज कॉल्ड एफ, देन वन अनदर टर्म विल कॉल सेंटर ऑफ कर्वेचर, ऑलरेडी वी हैव सीन। ठीक, सो अभी आपने देखा सेंटर ऑफ कर्वेचर, यू हैव सीन रेडियस ऑफ कर्वेचर, पहले आप इतना नोट कर लीजिए पोल। ठीक, सो पोल क्या होता है, सपोज वी हैव अ मिरर, उसका सेंटर पार्ट जो होता है पोल होता है। ठीक है, सेंटर पार्ट को आप ऐसे नहीं बोल सकते सेंटर, यू विल से ज्योमेट्रिकल सेंटर। ज्योमेट्रिकल सेंटर का मतलब क्या होता है कि अगर आप बाय ज्योमेट्री देखो, आप ज्योमेट्री से कोई भी चीज़ सॉल्व करते हो, कोई भी सम सॉल्व करते हो, तो आप एक्यूरेट प्रॉपर सॉल्व करते हो,
ठीक है. सो पोल मीन्स वॉट? पोल मीन्स इट इज़ अ ज्योमेट्रिकल सेंटर, नॉट सेंटर. यू विल से इट इज़ अ ज्योमेट्रिकल सेंटर ऑफ द स्फेरिकल मिरर. सो इट इज द पोल, इट इज द ज्योमेट्रिकल सेंटर ऑफ द नाउ वी विल सी पोल. वॉट इज पोल? पोल इट इज द ज्योमेट्रिकल सेंटर ऑफ द स्फेरिकल मिरर. ठीक है, या फिर दैट रिफ्लेक्टिंग सरफेस. ठीक है, स्फेरिकल मिरर, इट इज अ ज्योमेट्रिक ज्योमेट्रिकल सेंटर. ठीक है, जैसे यहाँ पे अपने पास दिस इज कॉनकेव मिरर, सो दिस इज द पोल. ठीक है, तो दिस इज एग्जैक्ट द सेंटर. ठीक है, इसके एग्जैक्ट बीच में रहेगा, तो दिस इज ज्योमेट्रिकल. ज्योमेट्रिकल से बोलते हैं बिकॉज विद द हेल्प ऑफ ज्योमेट्री वी कैन फाइंड एक्यूरेट डायमेंशन ऑफ एनीथिंग, एक्यूरेट पोजिशन ऑफ एनीथिंग. ठीक है, सो पोल के बाद नाउ अनदर टर्म विल कम, दैट इज फोकस. ठीक, तो जनरली फोकस आपको पता होता है, वी रिप्रेजेंट फोकस बाय कैपिटल एफ, कैपिटल एफ. पोल को वी रिप्रेजेंट बाय कैपिटल पी. ठीक है, वी रिप्रेजेंट पोल बाय कैपिटल पी एंड फोकस को वी रिप्रेजेंट बाय कैपिटल एफ. फोकस मतलब क्या होता है, जैसे आप यू ऑल नो. ठीक है, फोकस मीन्स व्हेन रे ऑफ इंसिडेंट लाइट. ठीक है, या फिर इंसिडेंट रे ऑफ लाइट दे आर कॉन्सेंट्रेटिंग एट अ पर्टिकुलर पॉइंट, सो दैट पॉइंट विल बिकम द फोकस. ठीक है, व्हेन रे ऑफ लाइट इंसिडेंटिंग एट अ पर्टिकुलर पॉइंट और अपीयर टू बी कॉन्सेंट्रेटिंग एट अ पॉइंट इज नोन एज फोकस. ठीक है, अब इसका मतलब क्या है मैं आपको समझाता हूँ. ठीक है, व्हेन रे ऑफ लाइट इंसिडेंटिंग एट अ पर्टिकुलर पॉइंट, व्हेन मेनी इंसिडेंट रे ऑफ लाइट आर इंसिडेंटिंग. ठीक है, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आके कॉन्सेंट्रेट कर रही है, तो दैट पॉइंट विल बिकम द फोकस. या फिर दे आर ओनली अपीयर टू बी कॉन्सेंट्रेटिंग एट दैट पॉइंट. आप सोचेंगे अपीयर कैसे हो सकता है? ओके, होता है तो एग्जैक्ट होना चाहिए. अपीयर मीन्स वो लोग एग्जैक्ट वहाँ पे मीट नहीं करते, बट व्हेन वी विल सी दैट दे विल अपीयर टू बी कमिंग फ्रॉम दैट पॉइंट. ओके, नाउ जब मैं आपको रे डायग्राम बनाऊंगा देन आई विल एक्सप्लेन हाउ इट कम्स. ओके, सो दिस इज फोकस. नाउ फोकस के बाद अनदर टर्म इज वॉट? वी हैव डन सेंटर ऑफ कर्वेचर, रेडियस ऑफ कर्वेचर, पोल, फोकस. नाउ सी द प्रिंसिपल एक्सिस. ओके, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको मैं भूल रहा था, प्रिंसिपल एक्सिस. ठीक है, वॉट इज प्रिंसिपल एक्सिस? ये देखो, मैं दोनों मिरर बना लेता हूँ. ठीक, दिस इज पोल, दिस इज फोकस, दिस इज सेंटर ऑफ कर्वेचर. ठीक, ये पोल हो गया, दिस इज फोकस, दिस इज सेंटर ऑफ कर्वेचर. ठीक, सो आप यू कैन सी दैट, फोकस तो मैं बाद में देखूंगा. तो प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है? इट इज एन इमेजिनरी लाइन, इट इज एन इमेजिनरी. ठीक, इमेजिनरी क्यों? दिखाई देता है क्या आपको? नहीं ना, जब आप कोई मिरर लेते हो तो मिरर में ऐसा लाइन लगी हुई होती है क्या? नहीं ना. सो इट इज एन इमेजिनरी लाइन. ठीक है, जिसको हम लोग मनगढ़ंत बोलते हैं. इट इज एन इमेजिनरी लाइन पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल. ठीक, समझे आपको? सो इट इज एन इमेजिनरी लाइन पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल. ओके, रिलेटेड टू स्फेरिकल मिरर्स, व्हाट वेयर दोज टर्म्स? दोज टर्म्स वेयर रेडियस ऑफ कर्वेचर, सेंटर ऑफ कर्वेचर, पोल, फोकस, प्रिंसिपल एक्सिस. ओके, एंड टुडे वी विल सी न्यू टॉपिक, दैट इज इमेजेस फॉर्म्ड बाय स्फेरिकल मिरर्स.
स्फेरिकल मिरर. ठीक, दिस इज न्यू टॉपिक विच इज इमेजेस फॉर्म बाय स्फेरिकल मिरर. ओके, सो नाउ वी हैव सीन, देर आर टू टाइप्स ऑफ स्फेरिकल मिरर्स. एक है कॉन्वेक्स मिरर और दूसरा है कॉनकेव मिरर. ओके, सो बिफोर सेइंग दिस इमेजेस फॉर्म बाय द स्फेरिकल मिरर, वी हैव टू सी सम रूल्स. ओके, मैं आपको कुछ रूल्स बता देता हूँ. वॉट आर दोज रूल्स? ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल सी, सपोज दिस इज अ कॉनकेव मिरर, ठीक है, और यहां पर मैं बना देता कॉन्वेक्स मिरर. दिस इज कॉन्वेक्स मिरर, ठीक. हियर दिस इज पोल, यहां पे ये पोल है. आफ्टर दिस वी हैव फोकस, हियर वी हैव अ सेंटर ऑफ कर्वेचर. सिमिलरली पोल, फोकस एंड सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है. सो यहाँ पर मैंने दोनों डायग्राम बनाया था कि यू कैन कंपेयर, और दोनों रूल मैं बताऊंगा विच इज अप्लाइड इन कॉनकेव मिरर एज वेल एज इन अ कॉन्वेक्स मिरर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट रूल इज वॉट, सी इफ एनी रे ऑफ लाइट इंसिडेंटिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. पहला रूल देखिए आप, इफ एनी रे ऑफ लाइट, इफ एनी रे ऑफ लाइट इंसिडेंटिंग मीन्स स्ट्राइकिंग इंसिडेंटिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, इंसिडेंटिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एरो का साइन बनाया है, इट मीन्स दिस इज अ रे ऑफ लाइट विच इज इंसिडेंटिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. सो आफ्टर रिफ्लेक्शन, इट विल पास थ्रू फोकस, ठीक है. आफ्टर रिफ्लेक्शन, सो हियर आई विल राइट, सो आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल पास थ्रू फोकस, दैट इज एफ, ठीक है. सो ये जो मैंने बताया ये फर्स्ट रूल, दिस इज फॉर कॉनकेव. कॉन्वेक्स के लिए क्या होगा, सेम देखो, कॉन्वेक्स के लिए क्या होता है, सी वन मोर थिंग याद रखना फ्रेंड्स स्टूडेंट्स, वॉट कि दिस इज द कॉनकेव मिरर, दिस इज अ कॉन्वेक्स मिरर, बिकॉज इसका जो रिफ्लेक्टिंग सर्फेस है वो कर्व्ड इनवर्ड है, अंदर की तरफ है रिफ्लेक्टिंग सर्फेस, और इसका रिफ्लेक्टिंग सर्फेस बाहर की तरफ है, ठीक है, बल्जिंग आउटवर्ड जो सर्फेस है वहाँ पर उसका रिफ्लेक्टिंग सर्फेस है. ओके, सो और एक चीज़ और याद रखना, जो कॉनकेव मिरर होता है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ द कॉनकेव मिरर, इसको हम लोग कन्वर्जिंग मिरर बोलते हैं, कन्वर्जिंग मिरर, ठीक. क्यों कन्वर्जिंग मिरर? बिकॉज इट कन्वर्जेस द इंसिडेंटिंग रेज एट अ सिंगल पॉइंट. देखो, क्योंकि अगर एक लाइन और पैरेलल आया, एक लाइन और भी पैरेलल आया, इफ एक लाइन और पैरेलल आया, तो रूल क्या है, इफ एनी रे ऑफ लाइट इंसिडेंटिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, सो दे ऑल पास थ्रू फोकस, तो सब फोकस से जाएंगे, ठीक है. सो फोकस पर ही सब मिल रहे हैं, तो दे ऑल आर कन्वर्जिंग एट अ फोकस, तो सब फोकस पे मिल रहे हैं, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, कन्वर्जिंग मिरर. जबकि हम लोग कॉन्वेक्स मिरर को बोलते हैं डाइवर्जिंग मिरर. व्हाई? बिकॉज ये क्या करता है, डाइवर्ज करता है, ठीक है. कैसे डाइवर्ज करता है, दैट यू विल सी. सो देखो, यहाँ जो मैंने लिखा है, इफ एनी रे ऑफ लाइट इंसिडेंटिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल पास थ्रू फोकस, और it will be appearing diverging from focus, ठीक. और मैंने लिख दिया, और किसके लिए होता है, इसके केस के लिए. सी यहां पे भी rays of जो ray of light incident हो रही है parallel, so after reflection
After reflection, it will pass through focus or it will be appearing diverging from focus. इसका मतलब है कि यहाँ पे आया, suppose एक ray of light और आ गया, एक ray of light और आ गया. देखो, these all are the ray of light which is incidenting parallel to the principal axis, जो parallel आ रहे principal axis के, और इस reflecting surface है, जो कि bulging outward है, बाहर की तरफ निकला हुआ है, उस पे इंसिडेंट होने के बाद व्हाट विल हैपन, सब डाइवर्ज हो जाएंगे, वो उस तरफ पास नहीं होंगे बिकॉज ये मिरर है, वो लोग रिफ्लेक्ट हो जाएंगे. बट अब आपको करना क्या है, यहां से डॉट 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 स्केल रखना है, यहां तक डॉटेड लाइन सीधा निकल जाए, मतलब ये यहां पे आके रिफ्लेक्ट हो गया, अंदर नहीं जा रहा है. अब दूसरी चीज, ये यहां पर इंसिडेंट हुआ, अगेन यू हैव टू कनेक्ट डॉटेड लाइन हियर, इसको डाइवर्ज करा दो इस तरफ, यहां पे आए फिर से कनेक्ट करो डॉटेड डॉटेड लाइन, कन्वर्ज करा दो, ठीक है. सेम, तो अभी आपने नोटिस किया कि जो सामने वाला यहां से देख रहा होगा, यहां से सपोज, उसको कैसे दिख रहा होगा कि ये जो रेज हैं, ये सब फोकस से आ रहे हैं, ठीक है, मतलब फोकस से डाइवर्ज हो जा रहे हैं, ऐसे फैल जा रहे हैं, स्कैटर हो जा रहे हैं. सो इट विल बी अपियरिंग डाइवर्जिंग फ्रॉम फोकस. सो इन केस ऑफ कॉनकेव मिरर दे आर कन्वर्जिंग, वो सब कन्वर्ज हो रहा है, यहां से देखने वाले को लगेगा कि ये सब कन्वर्ज हो रहे हैं, और यहां से देखने वाले को लगेगा कि ये सब फोकस से डाइवर्ज होके आ रहे हैं, ठीक है, समझ में आपको, नोट कर लीजिए इसको. वी हैव रूल नंबर 2 एंड रूल नंबर 3. ओके, सो देखो, अगेन रूल नंबर 2 क्या कहता है, दैट वी विल सी फर्स्ट. रूल नंबर 2 सेज दैट, देखो, इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर, इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ, देखो ये कॉनकेव मिरर के लिए बता रहा हूं मैं, कि इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर, देख रहे हो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रहा है, सो आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल रिट्रेस इट्स पाथ, जिस रास्ते आया उसी रास्ते लौट जाएगा. कब, व्हेन इट इज पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर, इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर. सो कॉनकेव मिरर के केस में क्या होता है कि एक्चुअली इट इज पासिंग, सच में वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रहा है, बट इन केस ऑफ कॉन्वेक्स मिरर, क्योंकि इन केस ऑफ कॉन्वेक्स मिरर सेंटर ऑफ कर्वेचर फोकस वो सब बिहाइंड होता है, उस तरफ होता है, ठीक है, बिहाइंड द मिरर उस तरफ होता है. सो यहाँ पे क्या करना है, देखो इसको मैं डॉटेड कर रहा हूँ, सॉरी, ऐसे, ठीक, समझो आप इसको, दिस इज डॉटेड, हाँ, डॉटेड क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि उस तरफ तो जाएगा नहीं रे. देखो अब रूल, देखो व्हाट इज रूल, व्हाट रूल सेज, देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर, सो आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल रिट्रेस इट्स पाथ, जिस रास्ते आया उसी रास्ते चले जाएगा, ठीक है, और टू बी अपियरिंग पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर. देखो यहाँ पे जो रे ऑफ लाइट है विच इज इंसिडेंटिंग, इट इज ओनली अपियरिंग, वो सिर्फ अपियर हो रही है कि वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाएगी, बट कैसे जाएगी, सेंटर ऑफ कर्वेचर इज बिहाइंड द मिरर है, उस तरफ है, तो कोई सवाल ही नहीं होता है. सो इट इज ओनली अपियरिंग टू बी पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो इट विल रिट्रेस इट्स पाथ, तो यहाँ पे टकराई और उसी रास्ते से वापस चलेगी, ठीक है, दिस इज द रूल नंबर 2. नाउ रूल नंबर 3 इज वॉट, इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू, ओके इसी में मैं बता देता हूं, इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू फोकस, ठीक है, इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू फोकस, सो आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल गो पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है. पहला केस में क्या था, फोकस से पास होगा तो पैरेलल जाएगा, सॉरी पैरेलल आएगा तो फोकस से पास हो जाएगा, ठीक है, इफ एनी रे ऑफ लाइट इंसिडेंटिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल पास थ्रू फोकस, वो पहला रूल था, जब पैरेलल आ रही है फोकस से जा रही है, तो जब फोकस से पास होगी तो इट विल गो पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. सो इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू फोकस और अपियरिंग टू बी पासिंग थ्रू फोकस, ये देखो यहाँ पे अपीयर हो रही है, यहाँ पे सच में पास हो रही है, इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू फोकस और अपियरिंग टू बी पासिंग थ्रू फोकस, यहाँ तक ही आके बस ये अपीयर हो रहा है कि वहां पे जाएगा, जा सकता है लेकिन वो जाएगा नहीं, ठीक है, अपियरिंग टू बी पासिंग थ्रू, अपीयर हो रहा है कि उस तरफ, अगर ये स्ट्रेट लाइन में जा रहा है तो उस तरफ फोकस तक जाएगा, लेकिन वो उधर नहीं जाएगा, यहीं से टकरा के वो वापस आ जाएगा, क्योंकि बीच में क्या है, मिरर है. सो दिस इज अ इंसिडेंट रे ऑफ लाइट, इट इज ओनली
appearing to be passing through focus. Okay, so what will happen? So then it will reflected parallel to the principal axis. यहाँ टकराने के बाद reflect होगा parallel to the principal axis. यहाँ पे भी टकराने के बाद reflect हो जाएगा parallel to the principal axis. एरो देना बहुत जरूरी है, बहुत कंपलसरी है, ठीक है? एरो बताता है कि उसका डायरेक्शन क्या है, ठीक? समझा आपको? इट इज अपियरिंग टू बी पासिंग थ्रू फोकस, सो आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल गो पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. नोट कर लीजिए आप. नाउ आफ्टर द रूल्स वी विल सी इमेजेस फॉर्म बाय कॉनकेव मिरर. ओके, सो कॉनकेव मिरर से किस टाइप की इमेजेस मिलती हैं, दैट वी विल सी. ठीक है, सो फर्स्ट सेकेंड, सो टोटल देर आर सिक्स टाइप्स की इमेजेस यू विल गेट फ्रॉम द कॉनकेव मिरर, विच इज डिपेंडिंग अपॉन द पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट. ऑब्जेक्ट की पोजिशन के ऊपर ये डिपेंड करता है कि इमेज आपको किस टाइप का, किस नेचर का, क्या डायमेंशन का मिलने वाला है. तो देखो, सबसे पहले विच आर दोज सिक्स पोजिशंस. तो फर्स्ट पोजिशन क्या है कि जब आपका ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी. मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट के लिए लिख लूंगा और यहाँ पे इमेज कहाँ पे मिल रहा है, ठीक? ऑब्जेक्ट एंड इमेज. पहला केस में क्या है, ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी, ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी, ठीक? ठीक है, व्हेन योर ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी. अभी आप इमेजिन करो, देखो किसी भी एक सोर्स से इन्फाइनाइट नंबर ऑफ रेज ऑफ लाइट निकलती है, ठीक है? जैसे मैं यहाँ पर हूँ कि मुझसे कितनी लाइट रिफ्लेक्ट होके जा सकती हैं, एन नंबर ऑफ लाइट रिफ्लेक्ट होके जा सकती हैं, इनफाइनाइट नंबर ऑफ रेज ऑफ लाइट जा सकती हैं, बट वी नीड एटलीस्ट टू रेज, ठीक है? सिर्फ टू रेज से ही होते हैं, बिकॉज वेयर दे दोज टू रेज आर मीटिंग दे विल फॉर्म इमेज. सो एक इमेज बनने के लिए कम से कम दो रेज ऑफ लाइट चाहिए होता है. तो सिंस द ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी, तो वहाँ से बहुत सारे इन्फाइनाइट नंबर ऑफ रेज आ सकती हैं, बट वी विल सेलेक्ट ओनली टू, बिकॉज टू फॉर्म एन इमेज वी रिक्वायर एटलीस्ट टू इंसिडेंट रे ऑफ लाइट. सो देखो, यहाँ से ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे, तो यहाँ से एक रे ऑफ लाइट आ गई. एक नीचे से ले आता हूँ मैं, ठीक? ठीक है, फर्स्ट केस में वेन द ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी, अब ये रेज ऑफ लाइट पैरेलल आ रही है. अब रूल नंबर वन याद रखो, क्या है रूल नंबर वन, कि इफ रे ऑफ लाइट इंसिडेंटिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, पैरेलल आ रही है, सो आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल पास थ्रू फोकस, आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल पास थ्रू फोकस. ये देखो, ये ऐसे आया, फोकस से पास हुआ, ये ऐसे आया, फोकस से पास हुआ, ठीक है? सो देव, अब मैंने आपको बताया था कि वेयर दिस टू रेज आर इंटरसेक्टिंग ईच अदर और मीटिंग विथ ईच अदर, दैट इज इमेज यहां पे मिल रहा है. लेकिन ये बहुत छोटा सा है, हाईली डिमिनिश्ड, व्हेन इट इज पॉइंट साइज, उसको हम लोग बोलते हैं हाईली डिमिनिश्ड. तो इमेज आपको कहां मिल रहा है, एट फोकस. ये इसका पोजीशन हो गया, ठीक है? ये इसका क्या हो गया, पोजीशन. एट फोकस क्या हो जाता है, पोजीशन हो जाता है, ठीक है? फिर अब हमेशा याद रखना, वी आर गेटिंग दिस इमेज, ये जो रेज ऑफ लाइट आ रही है, दे आर एक्चुअली मीटिंग समवेयर, दे आर actually meeting somewhere. When the rays are actually meeting somewhere, such a kind of image is real. ऐसे इमेज को हम क्या बोलते हैं, real. और जब कभी भी इमेज real होता है तो it is always inverted, उल्टा, याद रखना. So image कैसा हो जाएगा, highly diminished. ये तो उसका size हो गया, dimension हो गया, highly diminished, बहुत छोटा पॉइंट साइज है, देखो यहाँ पर, एंड रियल एंड इन्वर्टेड, रियल एंड इन्वर्टेड. समझा मैंने क्या बोला, कि रियल इसलिए है बिकॉज दीज रेज आर एक्चुअली मीटिंग समवेयर, सच में वो कहीं पे मीट कर रहे हैं और इमेज मिल रहा है, तो सच अ काइंड ऑफ इमेज इज कॉल्ड रियल इमेज. एंड जब रियल इमेज रियल होता है तो इट इज ऑलवेज इन्वर्टेड होता है, ठीक? वेरी गुड. अभी मैं आपको एक ट्रिक भी बताने वाला हूँ. सेकेंड क्या है, अब ऑब्जेक्ट को हम लोग इन्फिनिटी से थोड़ा सा आगे ले आते, ठीक है? मतलब यहाँ पर अपने बाउंड्री इस लाइन पे दिखना चाहिए. नाउ इन सेकेंड केस, इमेज इज एट बियॉन्ड द, इमेज कहाँ पे, सॉरी ऑब्जेक्ट कहाँ पे आ गया, बियॉन्ड सी, सी के पहले, बियॉन्ड सी मतलब सी के पहले, सेंटर ऑफ कर्वेचर के पहले. सो यहाँ पर, और देखो, वेन एवर यू ड्रॉ एन ऑब्जेक्ट, सो आप ऐसे बनाना, एरो ऊपर की तरफ होना चाहिए, ये इसका हेड हो गया, इसका टो हो गया,
ठीक। इसको नेमिंग भी कर सकते हो ए बी, हेड पिन ए है, टो क्या है, बी है। ओके सो यहाँ पे दो रेज लिया था किसी ऑब्जेक्ट से, वी रिक्वायर एटलीस्ट टू रेज, ठीक है, जो कि कहीं पे इंसिडेंट होगा और हमको इमेज मिलेगा। सो यहाँ से अगेन एक रे लेके जाना है विच इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, सॉरी ओके, एक यहाँ से हो गया, दूसरी सेंटर ऑफ कर्वेचर से भी पास हो सकती है एंड फोकस से भी पास हो सकती है, ठीक है, डिपेंड कुछ भी ले सकते हो आप, बिकॉज देखो वी रिक्वायर एटलीस्ट टू रेज। तो पहला क्या हो गया, व्हेन इट इज पासिंग फ्रॉम पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस इट विल, है ना, पास थ्रू फोकस, यहाँ से पास हो गया। दूसरा सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो पास होती है, ठीक, रूल नंबर टू क्या था, इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर इट रिट्रेस इट्स पाथ। तो यहां पे देखो रूल नंबर टू देख लेना आप वहां पर, कि यहां से इस ऑब्जेक्ट से दो रेज गई, पहला रेज पैरेलल जा रही है, दूसरा रेज सेंटर ऑफ कर्वेचर से जा रही है, ठीक है। व्हेन रेज पासिंग थ्रू, वन रे पासिंग थ्रू पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल पास थ्रू फोकस, अनदर वन इज इट इज पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर तो इट विल रिट्रेस इट्स पाथ। दे बोथ आर, देखो यहाँ से आके यहाँ पे जा रही है, इट इज रिट्रेसिंग इट्स पाथ, दोनों यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। सो यहाँ से वी हैव टू ड्रॉ अ परपेंडिकुलर ऑन द दिस प्रिंसिपल एक्सिस। सो ये आपका इमेज है। अभी देखो ये रे जो है जहाँ पे पास हो रही है, ये रे जाके रिट्रेस हो रही है, यहाँ पे वापस मिल रही है। तो दोनों रेज एक दूसरे को यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो दीज रेज आर अगेन एक्चुअली इंटरसेक्टिंग समवेयर। तो इमेज कैसा होगा, रियल होगा, अगर रियल है तो इन्वर्टेड है, रियल आ गया तो इन्वर्टेड लिखना है, ठीक है। सो ये उल्टा भी है, समझ में आ रहा है आपको, और नोटिस करो ये सी एन एफ के बीच में इमेज मिल रहा है। तो व्हेन द ऑब्जेक्ट इज बियॉन्ड सी, तो इमेज आपको कहाँ मिल रहा है, बिटवीन सी एंड F, between C and F, ये कैसा है, इससे तो छोटा है ना, दिख रहा है, इससे छोटा है, सो हम लोग लिखेंगे diminished मतलब छोटा, diminished, and nature क्या है उसका, real and inverted, real and inverted। Now third case, यहाँ पे मैं एक line draw कर लेता हूँ, ठीक, ताकि confusion ना हो। third case में क्या हो रहा है, ठीक है, हम लोग ऑब्जेक्ट को एक एक स्टेप आगे ले आ रहे हैं। पहले केस में ऑब्जेक्ट वाज एट इनफाइनाइट, सेकंड केस में ऑब्जेक्ट सी के पहले आ गया, थर्ड केस में सी पे आ जाएगा, फोर्थ केस में बिटवीन सी एंड एफ आ जाएगा ऑब्जेक्ट, फिफ्थ केस में एफ पे ले आएंगे, सिक्स केस में बिटवीन एफ एंड पी। समझ में आ रहा है मैंने क्या किया, ऑब्जेक्ट को एक एक स्टेप हम लोग आगे ले आएंगे एंड वी विल नोटिस, वी विल ऑब्जर्व द पोजिशन ऑफ द इमेज। जैसे इन फर्स्ट केस वी हैड टेकन ऑब्जेक्ट एट इनफाइनाइट, फर्स्ट केस याद रखना, ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट फर्स्ट पोजीशन, सेकंड केस में ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सी, दूसरा केस हो गया, तीसरे केस में ऑब्जेक्ट को सी पे लेना, चौथे देखो इनफाइनाइट, फिर यहाँ सी, फिर बिटवीन, फिर एफ, फिर इसके बीच में हो गया सिक्स केस, ठीक। तो सेकंड केस में बियॉन्ड सी लिया, तो थर्ड केस में एट सी, एट सी यहाँ पे लिख लो ऑब्जेक्ट, ये हो गया इमेज, एक ऑब्जेक्ट यहाँ पर है एट सी पर है, ठीक है। अच्छा यहाँ पर ना जब आप इमेज बना रहे हो तो यहाँ पे ए डैश और बी डैश, ठीक, ये सर उसका नीचे चले गया, हेड इन्वर्ट हो गया, तो ए डैश बी डैश, ठीक। सो अगेन इसको नेमिंग कर लो ए बी, सेंटर ऑफ कर्वेचर है ये, ठीक। सो अगेन टू रेज विल पास, एक रे पैरेलल जाएगी, तो जो रे पैरेलल जाती है वो फोकस से पास हो जाएगी, आर यू गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग, फोकस से पास हो जाएगी, ठीक। और दूसरी रे जो फोकस से पास होगी, तो पैरेलल चली भी हो गया, करेक्ट। तो यहां से एक रे पास हुई ऐसे, ठीक। सो पहली रे पैरेलल गई टू द प्रिंसिपल एक्सिस, सो रूल वन, इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल पास थ्रू फोकस, फोकस से पास हो गया, ठीक है। सेकेंड रे
इट इज पासिंग थ्रू फोकस. तो रूल नंबर थर्ड क्या है, इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू फोकस आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल गो पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. तो एक दूसरी रे जो है फोकस से पास हुई तो प्रिंसिपल के पैरेलल चली गई. अभी देखो, वी विल ऑब्जर्व द बोथ रिफ्लेक्टेड रे. तो ये इंसिडेंट है, रिफ्लेक्टेड ये वाली है, और ये इंसिडेंट है उसकी रिफ्लेक्टेड ये है, दोनों यहाँ पर मीट कर रहे हैं. तो मैंने आपको रूल बताया था कि यहाँ से आपको परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है प्रिंसिपल एक्सिस पे. सो ये देखो, ये आपको इमेज मिल गया, ठीक है. इमेज भी आपको कहाँ पे मिल रहा है, सी पर. इमेज कहाँ मिल रहा है आपको, सी पर, ठीक. ऑब्जेक्ट भी सी पे है, इमेज भी सी पे है, इमेज भी एट सी पे है, ठीक है. अब डायमेंशन की बात करेंगे तो सेम साइज है. इमेज का साइज कैसा हो जाएगा, सेम साइज, ठीक है. और इमेज कैसा है, उल्टा है, मतलब रियल है एंड इन्वर्टेड है. रियल इसलिए है क्योंकि यहाँ पे अगेन वी आर दीज टू रिफ्लेक्टेड रेज आर मीटिंग, ठीक. ये हो गया थर्ड. एंड फोर्थ केस देख लेते हैं, ठीक है. फोर्थ केस में क्या है, अभी देखो ऑब्जेक्ट सी पे है, अब एक स्टेप आगे जाएगा बिटवीन सी एंड एफ. यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है. कहीं पे भी बिटवीन बोला तो नॉट एग्जैक्ट एट द सेंटर, यहाँ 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 एनी वेयर यू कैन टेक, ओके. यहाँ से एक रे ऑफ लाइट पास होगी विच इज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, सो दैट विल पास थ्रू फोकस. पैरेलल गया, फोकस से पास हो गया, रूल नंबर वन. रूल नंबर टू इज व्हाट, इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू फोकस सो इट विल गो पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. तो ये दोनों यहाँ पे मीट कर रहे हैं, ठीक है. अब जहाँ पे मीट करेंगे वहाँ से मैंने बताया था नॉर्मल ड्रॉ करना होता है प्रिंसिपल एक्सिस पे. सो ये ए डैश बी डैश इन्वर्टेड मिल गया एंड दिस इज द ऑब्जेक्ट. नाउ देखो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, बिटवीन सी एंड एफ. ऑब्जेक्ट कहाँ पे था, बिटवीन सी एंड एफ, बिटवीन सी एंड एफ. ऑब्जेक्ट आपका सी और एफ के बीच में था एंड इमेज बियॉन्ड सी मिल रहा है, दिख रहा है, समझ में आ रहा है आप लोग को. ये सी था ना, ये सी है, ठीक. ये सी की पोजीशन थी, ये सी है, ये एफ है. तो ऑब्जेक्ट आपको बियॉन्ड सी मिल रहा है, बियॉन्ड सी, पीछे. ऑब्जेक्ट इज एट बियॉन्ड सी, ये सी था. फिर से अब इससे तो बड़ा दिख रहा है, वो इससे बड़ा दिख रहा है, तो यहाँ पे हम लोग बोलेंगे इसको मैग्नीफाइड या एनलार्ज भी बोल सकते हो, ठीक है, दोनों चलेगा, मैग्नीफाइड, ठीक है. और इमेज अगेन उल्टा ही है और रियल भी है क्योंकि ये रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्लेक्टेड रे, दे बोथ आर मीटिंग, सो रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है. नाउ स्टूडेंट्स, अभी मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, ठीक है. वो ट्रिक क्या है, पहला नोटिस करो, जब ऑब्जेक्ट आपका ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, इन्फिनिटी पे है. इमेज कहाँ मिल रहा है, फोकस पे मिल रहा है. पहला स्टेप याद रखना है, ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है, इमेज फोकस पे है. अब जैसे जैसे ऑब्जेक्ट पास आएगा, ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्ट व्हेन इट इज एट इन्फिनिटी इट विल बी हाईली मैग्नीफाइड. जब आपका ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, इन्फिनिटी में है, तो वो हाईली मैग्नीफाइड होगा, बहुत बड़ा होगा, ठीक है. फिर वो जैसे जैसे पास आएगा वो छोटा होते जाएगा और ये इमेज जो बन रहा है ये बड़े होते जाएगा, ठीक है. जैसे ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है, बहुत बड़ा है, इमेज कैसा मिल रहा है, छोटा सा, ठीक. फिर ठीक है, अब आप नोटिस करो, जैसे आप अब मिरर बहुत छोटा, आप बहुत पीछे खड़े हो मिरर के सामने, ठीक है, बहुत बड़ा है, ठीक है. फिर जैसे जैसे आप आओगे तो मिरर के लिए क्या होगा, आप छोटे होते जाओगे और आपका इमेज बड़ा होते जाएगा, ठीक है. इस केस में व्हेन ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी इमेज हाईली डिमिनिश्ड. अब ऑब्जेक्ट एक स्टेप आगे आ गया है, इन्फिनिटी से बियॉन्ड सी आ गया है. अब इमेज कैसा हो गया, बड़ा हो गया, थोड़ा सा हाईली डिमिनिश्ड से डिमिनिश हो गया है, लेकिन इमेज थोड़ा पीछे होते जाएगा. जैसे इमेज एफ पे था तो बिटवीन सी एंड एफ. जैसे आप नोटिस क्या करना है आपको, ऑब्जेक्ट की पोजीशन 6 पोजीशन हो गई, 6 पोजीशन वी हैव, कहाँ कहाँ था. पहले हम लोग लेंगे इन्फिनिटी, फिर लेंगे बियॉन्ड सी, फिर लेंगे सी, फिर लेंगे बिटवीन सी एंड एफ, फिर लेंगे एट एफ, फिर लेंगे बिटवीन एफ एंड पी. 6 पोजीशन हो गया. वैसे ही आपको इमेज मिलेगा, सबसे पहले इमेज आपको एफ पे मिलेगा, फिर एक स्टेप पीछे, फिर बिटवीन सी एंड एफ पे मिलेगा, फिर एक स्टेप पीछे सी पे मिलेगा, फिर एक स्टेप पीछे बियॉन्ड सी मिलेगा, फिर एक स्टेप पीछे इन्फाइनाइट मिलेगा. और लास्ट का जो 6th केस है दैट इज अ लिटिल डिफरेंट, वो हो जाएगा बिहाइंड द मिरर, ठीक है. वो भी मैं आपको समझाऊंगा कैसे होता है, ठीक है. सो अभी आपने देख लिया, ये पार्ट आपने देख लिया, आपको समझा, इसको आप नोट. नाउ वी विल सी द 5th केस. 5th केस देख लो आप, ठीक है. 5th केस में क्या है, वी मूव वन स्टेप
आई हैड, इसके पहले वाले केस में था ऑब्जेक्ट बिटवीन सी एंड एफ था, नाउ ऑब्जेक्ट इज एट एफ. ठीक है, अगेन यू विल टेक टू रेज, फर्स्ट रे विल बी पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाएगी तो दैट विल पास थ्रू फोकस. ठीक है, सेकेंड वन क्या है देखो, इट इज ऑलरेडी एट एफ, ये रहा. ठीक, नोटिस करो क्या करना है कि व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट फोकस, फोकस सो देखो वन रे विल पास थ्रू, एक रे कहां जा रहा है, वन रे इज पासिंग थ्रू, वन रे इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. ठीक है, सो इट विल पास थ्रू फोकस. और सेकेंड रे कैसा है, सेकेंड रे कैसा है, सो इट इज पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर. इट इज देखो जा रहा है, इट इज अपियरिंग, मतलब एक्चुअली पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर, क्योंकि आगे कोई पॉइंट है नहीं, एफ ही है, पैरेलल गया एफ से आ गया. सेकेंड रे कैसे जाएगा, इंसिडेंट होगा और सेंटर से, सेंटर ऑफ कर्वेचर से चले जाएगा. नाउ यू विल ऑब्जर्व दीज टू रेज आर पैरेलल टू ईच अदर, ये दोनों रेज कहाँ है, पैरेलल टू ईच अदर. इफ वी आर एक्सटेंडिंग देम, अगर आप इनको बैकवर्ड डायरेक्शन में एक्सटेंड करोगे, ठीक है, आगे की तरफ बिहाइंड द मिरर एक्सटेंड करोगे, दैट विल बी इमेजिनरी देखा जाए तो एक तरह से. सो तो भी पैरेलल रेज कहीं मीट नहीं करती है. रेलवे का ट्रैक कहीं मीट करता है कि आपने देखा है, नो. कश्मीर टू कन्याकुमारी सही, दोनों ट्रैक साथ में जाएंगे, ऐसे होंगे तो एक्सीडेंट हो जाएगा. सो ऑलवेज दे विल बी पैरेलल टू ईच अदर, पैरेलल मीन्स दे आर मेंटेनिंग इक्वल डिस्टेंस बिटवीन देम. सो इस डायरेक्शन में भी और इस डायरेक्शन में भी कहीं पे भी वो लोग मीट नहीं करेंगे. इसका मतलब है कि यू आर गेटिंग इमेज एट इन्फिनिटी. इमेज आपको कहाँ मिल रहा है, एट इन्फिनिटी, और इन्फिनिटी में कोई भी इमेज कैसा होगा, हाईली मैग्नीफाइड, हाईली मैग्नीफाइड. ठीक है, और रियल एंड इन्वर्टेड होगा, रियल एंड इन्वर्टेड. ठीक, नाउ द लास्ट केस, लास्ट केस में क्या हो रहा है, ऑब्जेक्ट आपका है बिटवीन एफ एंड पी, बिटवीन एफ एंड पी, सो वन रे विल पास पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. इफ एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, रूल नंबर वन, सो इट विल पास थ्रू फोकस. ये हो गया, और दूसरा वैसे ही ले जाना है जैसे मैंने बताया था. ठीक, ऐसे. तो पहला क्या हो रहा है, वन रे पासिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, इट विल पास थ्रू फोकस, चले जा रहा है. सेकंड क्या हो रहा है, रे क्या होगा, इनसे रिफ्लेक्ट होकर इट विल पास थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो रे जाती है वापस आ जाती है. ठीक है, नाउ यू कैन सी दैट दीज टू रेज आर ना दे आर नॉट दीज टू रेज आर नॉट पैरेलल टू ईच अदर, दीज टू रेज आर नॉट पैरेलल टू ईच अदर. ये क्या हो रहा है, एक जगह जाके ऐसे अपियरिंग टू बी कन्वर्जिंग, और यहाँ पे डाइवर्ज हो रहा है. हियर इट इज कन्वर्जिंग, हियर इट इज डाइवर्जिंग. तो जो चीज़ डाइवर्ज हो रही है तो पॉसिबिलिटी नहीं है, बिकॉज जैसे जैसे आप आगे जाओगे तो इट विल गो टू इन्फाइनाइट. ठीक है, इन्फिनिटी में जाएगा और ये एक्सपांड ही होते जाएगा, सो डाइवर्ज ही हो जाएगा. सो नॉट पॉसिबल टू मीट एनी वेयर, नो चांसेस. बट इन दिस केस इफ वी आर टेकिंग देम इन अ बैकवर्ड डायरेक्शन, अगर हम इनको बैकवर्ड डायरेक्शन में ले जा रहे हैं, ठीक है, तो समवेयर दे विल मीट. ठीक है, क्योंकि बिहाइंड द मिरर जा रहा है ना, पॉसिबल नहीं है, बट वर्चुअल हो जाएगा इमेज, एक्चुअल नहीं हो रहा है, दे आर नॉट एक्चुअली मीटिंग. वो तो यहाँ से इंसिडेंट रिफ्लेक्ट होकर इस डायरेक्शन में ही आ गए, बट यहाँ पे कहीं मीट नहीं होंगे, बिकॉज दे आर नॉट पैरेलल टू ईच अदर. वो पैरेलल भी नहीं है, बट वो डाइवर्ज होते जा रहे हैं. सो वी विल टेक देम इन अ बैकवर्ड डायरेक्शन, और समवेयर दे आर मीटिंग, सो जहाँ मीट कर रहे हैं, ठीक है, वहाँ से विल ड्रॉ परपेंडिकुलर ऑन दिस प्रिंसिपल एक्सिस, करेक्ट. सो ये आपका ए बी है, और ये हो जाएगा ए डैश बी डैश. पहली बार आपको जो इमेज मिला सीधा मिला है, ठीक है, लेकिन वो एक्चुअल इंटरसेक्शन ऑफ रेज से नहीं मिला. ठीक है, ये डॉट डॉट मतलब क्या होता है, इमेजिनरी एक तरह से. सो वी आर गेटिंग इमेज बाय नॉट एक्चुअल इंटरसेक्टिंग. ओके, सो इमेज, पहली बात तो इमेज आपको अब इससे बड़ा दिख रहा है, तो मैग्नीफाइड कैसा हो जाएगा, इमेज मैग्नीफाइड. ठीक है, सो पोजिशन कहाँ मिल रहा है, पोजिशन हो जाएगा बिहाइंड द मिरर, बिहाइंड द मिरर. पोजिशन हो गया बिहाइंड द मिरर,
ठीक है, एंड दिस इज मैग्नीफाइड, हाईली नहीं लिखना ठीक है, मैग्नीफाइड लिखना सिर्फ, हाईली सिर्फ इन्फिनिटी में होगा, मैग्नीफाइड हो गया और ये वर्चुअल एंड इरेक्ट हो गया ठीक है। इरेक्ट मतलब सीधा है, जब देखो हमेशा याद रखना, जब इमेज वर्चुअल इसलिए है बिकॉज वी आर नॉट गेटिंग इमेज बाय द एक्चुअल इंटरसेक्शन, रे सच में मीट नहीं कर रही है, हम लोग इमेजिन किया है कि इफ़ वी आर टेकिंग देम इन अ बैकवर्ड डायरेक्शन समवेयर दे विल मीट, सो दैट इज कॉल्ड वर्चुअल, अगर वो वर्चुअल है तो इट विल बी इरेक्ट ठीक है, समझा आपको, नोट कर लीजिए। नाउ वी विल सी सम यूजेज ऑफ कॉनकेव मिरर। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल दे आर यूज्ड इन टॉर्चेस, सर्च लाइट एंड व्हीकल्स हेडलाइट ठीक है, दे आर यूज कॉमनली इन टॉर्चेस, सर्च लाइट एंड व्हीकल्स हेडलाइट, यूज नंबर वन। सेकेंड, दे आर ऑफन यूज एज अ शेविंग मिरर्स ठीक है, वो कैसे यूज होते हैं, एज अ शेविंग मिरर, शेविंग आप देखोगे बार बार यूज करता है ठीक है, या हम लोग घर पे ऑफन यूज करते हैं, बिकॉज वो क्या करता है, इट एनलार्जेस द साइज ऑफ द फेस। ओके, सो मतलब इमेज करता है, सो दे आर ऑफन यूज एज अ शेविंग मिरर्स टू सी लार्जर इमेज ऑफ द फेस ठीक है। थर्ड, डेंटिस्ट क्या करता है, दे यूज कॉनकेव मिरर, क्यों, बिकॉज कॉनकेव मिरर क्या करता है, इट एनलार्जेस द साइज ऑफ द टीथ ऑफ द पेशेंट ठीक है, सो इट एनलार्जेस द, डेंटिस्ट यूज कॉनकेव मिरर टू सी लार्जर इमेज ऑफ द टीथ ऑफ द पेशेंट। एंड द लास्ट फोर्थ वन, लार्जर कॉनकेव मिरर्स आर यूज, अब क्या होता है, बहुत बड़े बड़े कॉनकेव मिरर्स यूज होते हैं कहाँ पे, सोलर फर्नेसेस में, बिकॉज दे कॉन्सेंट्रेट सनलाइट ठीक है, वो क्या करते हैं, जो सनलाइट होता है उनको कॉन्सेंट्रेट कराते हैं, कन्वर्ज कराते हैं एट अ पॉइंट टू जनरेट हीट, सो लार्ज कॉनकेव मिरर्स आर यूज टू कॉन्सेंट्रेट सनलाइट टू प्रोड्यूस हीट इन अ सोलर फर्नेसेस। तो दीज आर द सम यूजेस ओके ऑफ कॉनकेव मिरर, नोट कर लीजिए आप। विल सी इमेजेस फॉर्म बाय द कॉन्वेक्स मिरर ओके एंड देयर यूजेस, सो बिफोर वी विल सी इमेजेस फॉर्म बाय द कॉन्वेक्स मिरर ओके, सो हियर ओके, नाउ इन दिस केस वी हैव ओनली टू कंडीशंस ओके, वन कंडीशन इज दैट व्हेन द ऑब्जेक्ट विल बी एट इन्फिनिटी ओके, बिकॉज यू कैन सी दैट फोकस सेंटर ऑफ कर्वेचर दिस इज ऑन द अनदर साइड ओके, सो यू ऑलवेज कीप द ऑब्जेक्ट ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द मिरर बिकॉज दिस इज कॉन्वेक्स मिरर ना, व्हेन इट इज कॉन्वेक्स मिरर सो इसका रिफ्लेक्टिंग सर्फेस विल बी दिस, दिस इज इट्स रिफ्लेक्टिंग सर्फेस, तो यू ऑलवेज कीप एन ऑब्जेक्ट इन फ्रंट ऑफ द मिरर, सो दिस इज द फ्रंट ऑफ द मिरर, इन फ्रंट ऑफ द मिरर ओके, सो यू ऑलवेज कीप द ऑब्जेक्ट ऑन द इन फ्रंट ऑफ द मिरर, सो फ्रंट उसका क्या हो जाएगा, इन फ्रंट क्या हो जाएगा, वो लेफ्ट हैंड साइड हो जाएगा, सो लेफ्ट हैंड साइड पे क्या है, इनफाइनाइट है, मतलब आप यहाँ पे कहीं पे भी रख सकते हो या इनफाइनाइट तक जा सकते हो, सो वी हैव ओनली टू केसेस, फर्स्ट केस व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी, ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी, फर्स्ट केस ये हो गया कि ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है करेक्ट, देखते हैं इन्फिनिटी पे तब क्या होता है, मैंने आपको बताया था कि व्हेन द ऑब्जेक्ट इज इन्फिनिटी टू रेज विल कम, वी ऑलवेज कंसीडर टू रेज ओके, सो टू रेज विल कम क्योंकि टू रेज वी रिक्वायर मिनिमम टू रेज ओके टू फॉर्म एन इमेज, तो हम लोग दो रेज लेंगे, दे बोथ आर कमिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, दोनों पैरेलल आ गए प्रिंसिपल एक्सिस के, और लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि कॉन्वेक्स मिरर इज द डाइवर्जिंग मिरर ओके, सो इट विल डाइवर्ज दोज रेज, बट जब आप देखोगे तो दोज रेज विल बी अपियरिंग टू बी कमिंग फ्रॉम फोकस, यहाँ आने के बाद मैंने आपको सिखाया था कि आप उसको फोकस से कनेक्ट करना है डॉटेड लाइन करेक्ट, ठीक डॉटेड, इट मीन्स एंड यू कैन एक्सटेंड दिस इन दिस डायरेक्शन द सेम डायरेक्शन, कैन एक्सटेंड दिस इन द सेम डायरेक्शन ठीक, ये क्या इंडिकेट करता है कि व्हेन रिमेंबर द कंडीशन, व्हाट इज द कंडीशन, व्हाट वाज द कंडीशन, आपको मैंने बताया था इन केस ऑफ कॉन्वेक्स मिरर मैंने लिखवाया है, सी द फर्स्ट रूल, रूल नंबर वन, इफ रेज आर इंसिडेंटिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस ठीक है, सो आफ्टर रिफ्लेक्शन दे बोथ विल बी अपियरिंग टू बी कमिंग फ्रॉम फोकस और दे बोथ विल बी डाइवर्जिंग फ्रॉम द फोकस, अपियरिंग टू बी कमिंग फ्रॉम फोकस ओके, तो वो दोनों ऐसे लग रहे हैं कि फोकस से डाइवर्ज होके आ रहे हैं ठीक है, बट एग्जैक्टली दे आर डाइवर्जिंग फ्रॉम हियर ओनली
बट दे आर अपियर, अगर आप यहां से देखोगे तो दे विल बी अपियरिंग टू बी डाइवर्ज फ्रॉम फोकस, ऐसा लग रहा है कि फोकस से ही वो डाइवर्ज हो रहे हैं. नाउ सो यही हो गया, तो इमेज वी आर गेटिंग एट एफ, और आप देख सकते हो कि दीज रेज आर एक्चुअली डाइवर्ज फ्रॉम हियर, दे आर नॉट एक्चुअली मीटिंग हियर, बट वेन वी आर टेकिंग देम इन अ बैकवर्ड डायरेक्शन तो समवेयर दे आर मीटिंग, मतलब ऐसा अपियर हो रहा है कि वो फोकस से ही आ रही है. तो दिस इज वर्चुअल, तो वर्चुअल एंड इरेक्ट, ये इसका नेचर बता दिया मैंने, नेचर ऑफ इमेज इज वर्चुअल एंड इरेक्ट. और यहां पे देख सकते हो डॉट एकदम स्मॉल पॉइंट साइज, तो हाईली डिमिनिश्ड, इसका डायमेंशन हो गया हाईली डिमिनिश्ड. नाउ इन द सेकेंड केस देखो, क्योंकि लेफ्ट साइड में यू हैव इंफिनिटी, यहां से आप इंफिनिटी तक जा सकते हो. ओके, यू हैव फाइनाइट डिस्टेंस एज वेल एज इनफाइनाइट डिस्टेंस, यू हैव ओनली टू केसेस, या तो आप बहुत इंफिनिटी पे जाओ या फिर आप एनी वेयर यू कैन कीप योर ऑब्जेक्ट. तो मैं ऑब्जेक्ट को यहां पर रखता हूँ, ठीक, आई एम कीपिंग माई ऑब्जेक्ट हियर. सो ए बी हो गया, सो फ्रॉम ए ये ऑब्जेक्ट है, हेड है, टो है, सो आई विल अगेन टेक टू रेज, वन विल गो पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. ओके, आफ्टर रिफ्लेक्शन व्हाट विल हैपन, मैंने आपको बताया था यहाँ से आपको कनेक्ट करना है, यहाँ पे स्ट्राइक होती है आपको कनेक्ट करना है फोकस से, ठीक, डॉटेड लाइन, ठीक, ये रहा. सो वन रे विल गो पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, तो इन केस ऑफ कॉन्वेक्स मिरर व्हाट हैपेंस, सो इट विल डाइवर्ज एंड इट विल अपीयर टू बी कमिंग फ्रॉम फोकस. Another ray, see, when it is appearing to be passing from focus, ठीक, when it is appear to be passing from focus, यहां से dotted कर लो, क्यों dotted कर लो, क्योंकि उस तरफ तो mirror के जा नहीं सकता रे, so it is only appearing. Second ray क्या हो रहा है, appear हो रहा है कि वो center of curvature से pass हो जाएगा, but exactly नहीं जा रहा है, so यहां पे टकराते ही वो अपने ख्वाबों की दुनिया में है कि वो उस तरफ चला जाएगा, उससे पास होगा, बट यहाँ पे इसके लिए एक बैरियर बना है. ओके, दिस इज दिस रिफ्लेक्टिंग सरफेस इज अ बैरियर, सो व्हेन इट विल स्ट्राइक हियर, सो दिस इज अपीयरिंग टू बी पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर, बट यहाँ से वो रिटर्न बैक हो जाएगा, इट विल रीट्रेस इट्स पाथ, इट विल रीट्रेस इट्स पाथ, इसका मतलब यहीं से वो रिटर्न हो जा रहा है, बट दिस इज एन इमेजिनरी लाइन, दिस इज ऑल्सो एन इमेजिनरी लाइन, दे बोथ आर इंटरसेक्टिंग हियर, यहाँ से आपको क्या ड्रॉ करना है, परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस. तो देखो ये हो गया ए डैश बी डैश, ये आपका ऑब्जेक्ट है, दिस इज योर इमेज, इमेज का साइज छोटा है, ऑब्जेक्ट से जब वो छोटा होता है तो दैट विल बी डिमिनिश्ड, पोजिशन उसकी क्या है, बिटवीन पी एंड एफ, तो इमेज वी आर गेटिंग बिटवीन पी एंड एफ, ठीक, पी एंड एफ मतलब पोल एंड फोकस, ठीक है, वो कैसा है, डिमिनिश्ड है, ठीक है, ये हो गया उसका साइज की बात हो गया, ठीक है, फिर उसका नेचर की बात करते हैं, नेचर कैसा है, सीधा दिख रहा है आपको, तो वर्चुअल है बिकॉज एक्चुअल रेज आर नॉट मीटिंग, सो हो गया वर्चुअल एंड इरेक्ट, ये हो गया टू केसेस. ओके, आप इसको नोट कर लीजिए, यू विल सी uses of convex mirror. What are the use of convex mirrors? Okay, so convex mirrors are, they are used as a rear view mirrors. ठीक है, उसको हम लोग विंग मिरर्स भी बोल सकते हैं, फ्लैप होता है गाड़ी का, फ्लैप आपने देखा होता है, ठीक है, सो वाई डू वी यूज दैट रेयर व्यू मिरर, बिकॉज इट एनेबल्स द ड्राइवर टू सी द ट्रैफिक बिहाइंड हिम. उस साइड वाले मिरर में ड्राइवर क्या देख सकता है, ही कैन सी द ट्रैफिक जस्ट बिहाइंड हिम और हर. ओके, एंड टू फैसिलिटेट द सेफ ड्राइविंग, इट इनेबल्स द ड्राइवर टू सी द ट्रैफिक बिहाइंड हिम और हर एंड टू फैसिलिटेट द सेफ ड्राइविंग, ताकि वह सेफ ड्राइविंग कर सके. अब उतने छोटे से मिरर पे सब कुछ उसको कैसे दिखाई देता है, बिकॉज दोज आर कॉन्वेक्स मिरर्स. ओके, दे आर कर्व्ड आउटवर्ड्स, सो दे आर कवरिंग अ लार्ज एरिया ऑन इट्स सरफेस, सो इट ऑलवेज गिव्स एन इरेक्ट इमेज. पहली बात तो आपको इसमें सीधा सीधा इमेज मिलने वाला है, इरेक्ट इमेज मिलेगा कि पीछे क्या है, उसका इन्वर्टेड इमेज नहीं मिलेगा, सबसे अच्छा बेनिफिट है आपको सीधा इमेज मिलेगा. दूसरी, दे हैव अ वाइडर फील्ड ऑफ व्यू. ओके, सो एज दे आर कर्व्ड आउटवर्ड, तो एंड दे कवर मैक्सिमम एरिया ऑन इट्स सरफेस, सो आपको पता चलता है कितनी भी बड़ी ट्रक हो, कुछ भी हो, आपको उस पर ट्रक छोटा सा ही दिखाई देगा, क्योंकि उस बड़े से एरिया को अपने सरफेस पे वो कवर कर सकता है. ठीक है, सो इसको नोट कर लीजिए.
Okay students, now we will see sign conventions for reflection by the spherical mirrors. What are those sign conventions? So first sign convention is, see, the object is always placed to the left of the mirror. आप हमेशा object को mirror के left side में रखते हो. That is first. Second one is what? कि all the distances parallel to the principal axis, they are measured from the pole of the mirror. ठीक है, कोई भी ऑब्जेक्ट when you keep it on the left side of the mirror, so उसका डिस्टेंस हमेशा आप कहाँ से मेजर करते हो? पोल से मेजर करते हो. ठीक है, सो ऑल द डिस्टेंसेज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है, आर मेजर्ड फ्रॉम द पोल ऑफ द मिरर. थर्ड क्या है? ऑल द डिस्टेंसेज मेजर टू द राइट ऑफ द ओरिजिन. जितना भी डिस्टेंस आप मेजर करते हो, ओरिजिन क्या होता है कि सपोज सपोज मैंने एक कॉन्वेक्स मिरर बना लिया, ठीक, पोल फोकस एंड सेंटर ऑफ कर्वेचर, आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पे है. ठीक है, सो यू नो दैट कि ये जो मिरर होता है, मिरर का पोल जो होता है, इट एक्ट एज अ ओरिजिन. व्हेन यू मूव राइट साइड ऑफ द ओरिजिन, यू ऑलवेज टेक द पॉजिटिव डिस्टेंस, एंड व्हेन यू मूव लेफ्ट साइड, द डिस्टेंस इज ऑलवेज नेगेटिव. समझ में आ रहा है? ये कोऑर्डिनेट एक्सिस की तरह होता है, बिल्कुल. ऑन द कोऑर्डिनेट एक्सिस वेयर एक्स एंड वाई एक्सिस मीट, ओके, दैट इज कॉल्ड ओरिजिन. व्हेन यू मूव राइट साइड, पॉजिटिविटी विल इंक्रीज. व्हेन यू विल मूव लेफ्ट साइड, नेगेटिविटी विल इंक्रीज. व्हेन यू मूव अपवर्ड, पॉजिटिविटी विल इंक्रीज, एंड व्हेन यू मूव डाउनवर्ड, नेगेटिविटी विल इंक्रीज. ओके, तो यहाँ पे आप राइट साइड में पॉजिटिव लेते हो, लेफ्ट में नेगेटिव, ऊपर पॉजिटिव और नीचे नेगेटिव. ठीक है, ये उसको आपको पता है कोऑर्डिनेट एक्सिस का. सिमिलरली यहाँ पे लिखा हुआ है कि ऑल द डिस्टेंसेज मेजर टू द राइट ऑफ द ओरिजिन, दे टेकन एज अ पॉजिटिव, वाइल दोज आर ऑन द लेफ्ट साइड, दे आर टेकन एज अ नेगेटिव. फिर बात आती है कि डिस्टेंस मेजर्ड परपेंडिकुलर एंड अबव एज अ पॉजिटिव. क्योंकि देखो कोऑर्डिनेट एक्सिस में क्या होता है, व्हेन यू मूव अबव, ऑब्जेक्ट आपका यहाँ पे रखा हुआ है सपोज, तो ऑब्जेक्ट कैसा है? अबव है, सीधा है, अबव एंड परपेंडिकुलर एंड अबव. तो इसका देखा जाए हाइट कैसे होगा, ये 1, 2, 3 इसके बराबर हो रहा है, तो दैट डिस्टेंस टेकन एज अ पॉजिटिव. एंड सपोज इमेज आपको नीचे की तरफ मिल रहा है, 1, 2, 3 ऐसा, -3, सो द डिस्टेंस मेजर्ड परपेंडिकुलर है, इस एक्सिस पे परपेंडिकुलर है बट डाउनवर्ड है, तो वो डिस्टेंस विल बी नेगेटिव. ओके, दीज आर द साइन कन्वेंशंस. ठीक है, आप इसको नोट कर लीजिए. नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज मिरर फॉर्मूला एंड मैग्निफिकेशन. व्हाट इज मिरर फॉर्मूला? वी हैव अ मिरर फॉर्मूला, 1/f = 1/v +1/u. ठीक है, सो व्हाट इज दिस, इज स्मॉल f. ठीक है, व्हाट इज f? ओके, उसके लिए मुझे आपको एक मिरर लेना पड़ेगा, बताना पड़ेगा. पोल है, दिस इज फोकस, दिस इज सेंटर ऑफ कर्वेचर. ठीक है, सो ऑलरेडी वी हैव सीन द टर्म्स रेडियस ऑफ कर्वेचर, सेंटर ऑफ कर्वेचर. ओके, तो यू नो दैट रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है, यू कैन ऑल्सो डिवाइड इट बाय दिस डेफिनेशन. रेडियस ऑफ कर्वेचर इज नथिंग बट द रेडियस ऑफ स्फीयर हुज पार्ट दिस मिरर इज. ओके, तो सेंटर से पोल का जो डिस्टेंस होता है, दैट इज कॉल्ड रेडियस ऑफ कर्वेचर. ओके, फोकस से पोल का जो डिस्टेंस होगा, उसको हम लोग फोकल लेंथ बोलते हैं. स्मॉल एफ इज फोकल लेंथ, फोकल लेंथ स्मॉल एफ. ठीक है, सो द डिस्टेंस बिटवीन फोकस एंड पोल इज कॉल्ड फोकल लेंथ. ठीक है, फोकल लेंथ. सो एफ इज द स्मॉल, एफ इज द फोकल लेंथ, एंड यू विल सी व्हाट इज वी, व्हाट इज यू. ठीक है, वो भी हम लोग देख लेते हैं. ठीक, तो सबसे पहले चीज, अगेन आई विल ड्रॉ अ मिरर, स्फेरिकल मिरर, पोल है, दिस इज फोकस है, दिस इज सेंटर ऑफ कर्वेचर. ठीक है, ठीक. सो रूल नंबर 1 इज व्हाट, वी ऑलवेज कीप द ऑब्जेक्ट ऑन द लेफ्ट साइड. ओके, तो आपने सपोज यहाँ पे ऑब्जेक्ट को रख लिया. ठीक है, ऑब्जेक्ट को आपने यहाँ पे रख लिया. नाउ रूल नंबर 2 में क्या बोलता है कि द डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट फ्रॉम द पोल, ठीक है, व्हेन इट इज ऑन द लेफ्ट साइड, वी विल टेक इट एज अ नेगेटिव. क्योंकि ये पोल कैसा हो जाएगा, आप एक ओरिजिन हो जाएगा, और आप लेफ्ट साइड में जाओगे तो डिस्टेंस विल बी नेगेटिव. हाँ, और वन मोर थिंग, पहले ऑब्जेक्ट आएगा, देन इसका इमेज आएगा. सो यू स्टैंड्स फॉर डिस्टेंस ऑफ
ऑब्जेक्ट, ओके। एंड क्योंकि देखो अल्फाबेट्स में भी यू आएगा फिर वी आएगा, यू आता है देन वी आता है, वैसे ही पहले डिस्टेंस आए डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट आएगा, ऑब्जेक्ट मिलेगा तभी तो आपको इमेज मिलेगा। सो यू स्टैंड फॉर डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट, वी स्टैंड फॉर डिस्टेंस ऑफ इमेज, ठीक है। ये पार्ट हो गया। सो देखो तो ये पार्ट आपका यू हो जाएगा, यू पोल से इस ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस है यू, तो द डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट फ्रॉम द पोल बोल सकते हो दैट इज यू। एंड आपको पता है कि ये जो ऑब्जेक्ट है इट इज केप्ट ऑन द लेफ्ट साइड फ्रॉम द ओरिजिन, सो यू का डिस्टेंस क्या हो जाएगा, यू नेगेटिव ऑलवेज, ठीक। आपको याद रखना जो डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट फ्रॉम द पोल होगा वो हमेशा नेगेटिव मिलेगा, क्यों, क्योंकि आप चाहे वो कॉन्वेक्स मिरर हो चाहे कॉनकेव मिरर हो, यू ऑलवेज कीप ऑब्जेक्ट टू द लेफ्ट ऑफ द ओरिजिन, आप हमेशा ऑब्जेक्ट को लेफ्ट साइड में रखते हो, इसीलिए जो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस होगा यू जो होगा हमेशा, ये न्यूमेरिकल्स में याद रखना, यू विल बी ऑलवेज नेगेटिव। यू की वैल्यू अगर अगर सपोज लिखा होगा कि डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट फ्रॉम द पोल इज 15 सेंटीमीटर तो यू इक्वल टू -15 लिखना, ठीक है, वाइल सॉल्विंग द न्यूमेरिकल, ओके। सो ये पार्ट हो गया। अच्छा अब वी कहाँ हो सकता है, इमेज आपको कहाँ मिल सकता है, तो यू हैव सीन द केस ऑफ कॉनकेव मिरर, पांच केस में आपको इमेज नीचे ही मिलता है हमेशा ऐसा, ठीक है। अभी मैं यहाँ बता देता हूँ, सपोज इसको रब करके, सपोज आपको पोल है, दिस इज फोकस, दिस इज सेंटर ऑफ कर्वेचर, सपोज आपका ऑब्जेक्ट यहाँ था तो इमेज आपको यहाँ मिल गया, करेक्ट। सो इमेज कैसा है, नीचे की तरफ है, ठीक है, बट वो तो बात की बात है, इमेज नीचे है, बट ये जो डिस्टेंस होगा ये वी हो जाएगा, डिस्टेंस ऑफ इमेज फ्रॉम द पोल, ठीक, ये पोल यहाँ से, इट इज टेकन एज अ नेगेटिव, ठीक है। जब आपको इमेज लेफ्ट साइड में मिल रहेगा तो डिस्टेंस ऑफ इमेज भी नेगेटिव होगा, ओके। वाइल इन द सिक्स केस, आपने सिक्स केस देखा था, पोल, फोकस, सेंटर ऑफ कर्वेचर, जब आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पे था तो आपको इमेज यहाँ मिल रहा था, ठीक है। सो अब इस केस में क्या है, यू नेगेटिव है लेकिन वी क्या है, पॉजिटिव है, बिकॉज वी आर गेटिंग वी ऑन द राइट साइड, बाकी इस केस में वी नेगेटिव है, इमेज लेफ्ट साइड में ही बन रहा है, ठीक है। ये तो बात हो गई डिस्टेंस ऑफ इमेज, डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट एंड डिस्टेंस ऑफ इमेज की। नाउ नेक्स्ट टू टर्म्स आर एच एंड एच डैश, एच फॉर, एच स्टैंड्स फॉर हाइट, यस, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, एंड एच डैश क्या हो जाएगा, हाइट ऑफ इमेज, हाइट ऑफ इमेज। अभी आपको पता है कि अगर ऑब्जेक्ट होगा तभी तो इमेज आएगा, इसका मतलब है हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, अब जब ऑब्जेक्ट किसी हाइट के ऑब्जेक्ट को आप रखोगे मिरर के सामने तो किसी भी हाइट का इमेज आपको मिलेगा ना, सो दैट इज पहले एच आएगा उसके बाद ही एच डैश आएगा, तो एच स्टैंड्स फॉर हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट एंड एच डैश स्टैंड्स फॉर हाइट ऑफ इमेज। अच्छा अब आप नोटिस करना, जब आप ऑब्जेक्ट को सपोज यहाँ पर देखो, ये सपोज आपने ऑब्जेक्ट को ऐसा रखा है तो इसका जो डिस्टेंस है दिस इज परपेंडिकुलर एंड अबव, तो इसकी हाइट पॉजिटिव हो जाएगी। हमेशा एक चीज और याद रखना, एच पॉजिटिव ऑलवेज, यहाँ पे भी याद रखना, तो दो चीज़ें फिक्स रहती है, क्योंकि दो चीज़ें फिक्स क्या रहती है कि आप हमेशा ऑब्जेक्ट को लेफ्ट साइड में रखते हो तो उसका जो डिस्टेंस रहेगा वो नेगेटिव रहेगा, एंड सेकेंड थिंग उसको हमेशा आप सीधा रखते हो तो उसकी हाइट भी ऑलवेज पॉजिटिव रहेगी। अब वी का वैल्यू और एच डैश का वैल्यू वेरी होते रहता है फ्रॉम केस टू केस, किस तरह का इमेज मिल रहा है, नीचे मिल रहा है कि उस तरफ मिल रहा है, सीधा मिल रहा है, और डिपेंड्स करता है ऑन द केसेस, ओके। सो द नेक्स्ट टॉपिक इज मिरर फॉर्मूला एंड मैग्निफिकेशन, सो विल सी द मिरर फॉर्मूला, 1/f = 1/v + 1/u, ऑलरेडी आई हैव एक्सप्लेन्ड यू द टर्म्स, सो u क्या होता है, इट इज द डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट फ्रॉम द मिरर, v इज द डिस्टेंस ऑफ इमेज फ्रॉम द मिरर, h इज द हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट, h डैश इज द हाइट ऑफ द इमेज, u ऑलवेज नेगेटिव होता है बिकॉज आप ऑब्जेक्ट को हमेशा लेफ्ट साइड में रखते हो, h ऑलवेज पॉजिटिव होता है क्योंकि आप ऑब्जेक्ट को हमेशा सीधा रखते हो, ठीक है। नाउ मैग्निफिकेशन इज वॉट, हाउ विल यू डिफाइन मैग्निफिकेशन, होता क्या है, देखो मैं आपको समझाता हूँ, बाद में डेफिनेशन बताता हूँ। मैग्निफिकेशन का मतलब ये होता है कि सपोज आपका ऑब्जेक्ट
यू हैव टेकन, बड़ा ऑब्जेक्ट लिया है एंड यू आर गेटिंग अ स्मॉलर इमेज. तो आप बोलोगे कि दिस इमेज इज, यू कैन कंपेयर द इमेज विद द ऑब्जेक्ट. ठीक है, तो आप बोलोगे कि इमेज का साइज छोटा हो गया. तो हियर यू आर कंपेयरिंग, ठीक है, योर इमेज विद द ऑब्जेक्ट. हमेशा यू कंपेयर योर इमेज विद द ऑब्जेक्ट. ठीक है, क्योंकि हो सकता है ऑब्जेक्ट जो भी साइज का आपने ऑब्जेक्ट लिया है, इमेज उससे छोटा भी बन सकता है और उससे बड़ा भी बन सकता है. तो एवरी टाइम यू कंपेयर योर इमेज विथ रिस्पेक्ट टू द ऑब्जेक्ट. कभी आप बोलते हो ना कि मेरा ऑब्जेक्ट 2 सेंटीमीटर का है बट आई एम गेटिंग इमेज ऑफ 5 सेंटीमीटर. समटाइम्स व्हाट हैपेंस, योर इमेज इज ऑफ 2 सेंटीमीटर और योर ऑब्जेक्ट इज अ 2 सेंटीमीटर एंड इमेज यू आर गेटिंग ऑफ 1 सेंटीमीटर. ठीक है, सो ऑलवेज इमेज को आप कंपेयर करते हो किससे, ऑब्जेक्ट से. तो मैग्निफिकेशन का डेफिनेशन क्या होता है कि मैग्निफिकेशन प्रोड्यूस्ड बाय द स्फेरिकल मिरर, इट गिव्स द रिलेटिव एक्सटेंट. देखो, मैग्निफिकेशन प्रोड्यूस्ड बाय द स्फेरिकल मिरर, इट गिव्स द रिलेटिव एक्सटेंट टू विच द इमेज ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज मैग्निफाइड विथ रिस्पेक्ट टू ऑब्जेक्ट. इसका मतलब क्या है, मैं आपको समझाता हूँ कि मैग्निफिकेशन जो प्रोड्यूस होता है बाय द स्फेरिकल मिरर, ये आपको रिलेटिव एक्सटेंट, रिलेटिव मतलब कंपेयर कराता है कि विथ रिस्पेक्ट टू, मतलब ऑब्जेक्ट से इमेज कितना छोटा है या कितना बड़ा है. टू विच द इमेज ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज मैग्निफाइड विथ रिस्पेक्ट टू ऑब्जेक्ट. अब मैग्निफाइड का मतलब हमेशा ये नहीं होता है कि इमेज हमको बड़ा ही मिलेगा, मैग्निफाइड नहीं, छोटा भी मिल सकता है. ठीक है, सो वी हैव अ फॉर्मूला एम इक्वल टू माइनस वी अपॉन यू इक्वल टू एच डैश अपॉन एच. तो माइनस फॉर्मूले का है, वी विल बी डिस्टेंस ऑफ इमेज, यू इज द डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट, एच डैश क्या होता है हाइट ऑफ एन इमेज, एच वी इज द हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट. अगर एम की वैल्यू नेगेटिव मिलती है तो इमेज इज रियल और एम की वैल्यू पॉजिटिव मिलती है तो इमेज इज वर्चुअल. नाउ दोज पार्ट वी विल सी इन न्यूमेरिकल्स, नोट डाउन दिस.